आज आपके पास एक डॉग लेके आए हैं जो अग्रेसिव होता है और फाइटर डॉग है। ये देखने में खौफनाक होते हैं और इनको ट्रीटमेंट करना और इनके सामने रहना ये ख़तरनाक अमल है। हम इसको दवाई खिला रहे हैं क्योंकि ये बीमार है, इसको खांसी का मसला है, फ़ीवर है और ये खाना नहीं इसको खा रहा, उल्टियाँ कर रहे हैं। इसके लिए हमने ट्रीटमेंट किया है, ये मेडिसिन दे रहे हैं, इसमें उल्टी की मेडिसिन है, खांसी की मेडिसिन है, वो हमने इसको दिया है।